नमस्कार मैम, आप मुझे ज़रा बताएंगे आपको ये दिक्कत कब से थी? आपके कानों में जो आवाज़ आती थी, आपको ये प्रॉब्लम कब से थी? कितना समय हो गया? 1 साल 2 साल हो गए मैम, 1.5 साल के करीब हो गया मैम। हाँ 1 साल हो गया। 1.5 साल चल रहा है, 20 हाँ साल। 1.5 साल अभी 2 साल नहीं है। तो ये जो दिक्कत शुरू हुई, ये कैसे शुरू हुई? मैम इसके कान में ना आवाज़ नहीं आती थी पहले, तो हम रामदेव बाबा के उधर गए थे, तो उन्होंने कुछ दवाई दी थी, उससे उनसे चालू उस हुई। दवाई से उठ गई है। तो वो दवाई आपने किस लिए ली थी? इस कान की आवाज़ नहीं आती थी, पहले सुनाई नहीं देता था, हाँ। इस वजह से हम लोगों ने ली थी। उसके बाद जब उन्होंने गोली खाना चालू करी, तो उससे ये आवाज़ चालू हो गई। जो कान के अंदर टेनाइटस होता है, वो जी। आवाज़ उसके बाद शुरू हो शुरू हो गई। गई। हाँ और किस तरह की आवाज़ आपको सुनाई देती थी? कैसी आवाज़ सुनाई देती थी? आवाज़ कैसी सुनाई देती थी पहले? जैसे ट्यून से बजती, मैं उनके पास गई तो कह रहे हैं ठीक हो जाएगी, अपना आप ठीक हो जाएगी। ऐसे करते करते और आने लग गई। फिर दूसरी वाले डॉक्टरों के पास गई। ये लोग ये दवाई देते थे, 6-7 महीने दवाई खाई बहुत। कौन सी दवाई खाई आपने? मैम ये खाई थी सारी दवाई, ये वाली काफ़ी साल हो गई। अच्छा, ये खाई थी, टेनेक्स खाई थी, जी। गुडमेंशिया खाई जी, थी। जी। दवाई खाने के बाद कुछ आराम मिला? हाँ अप्रैल के महीने में बंद हो गई थी। फिर क्या हुआ? फिर मैंने बंद हो गई थी आवाज़, तो मैंने दवाई छोड़ दी, मैंने कहा बंद हो गई। फिर आस्ते आस्ते आने लग गई। फिर मतलब- थोड़े दिन के बाद फिर मैं उनके पास गई, फिर आराम ही नहीं आता था। फिर एक बार ये यहाँ से सामने से निकल रहे थे, तो बोर्ड देखा, तो अच्छा। यहाँ लेकर आए। तो मतलब आपने 7-8 महीने दवाई खाई, लेकिन आपका आराम नहीं ज़्यादा ही मिला। हो गया मैम, ज़्यादा ही हो गया था खाना इनका दवाई का, क्योंकि एयरफोर्स की हम लोगों ने खाई थी, हमारी मैडम ने दिखाई थी ना एयरफोर्स वालों ने। एयरफोर्स तो में? हाँ जी मैम, उनकी दवाई से फ़र्क नहीं लगा, बहुत तेज़ होने लगी थी। तो फिर उससे दोबारा हम आपके डॉक्टर के पास गए, जिनके भाई ये डॉक्टर के पास। फिर हम लोगों ने फिर परेशान हो गए बहुत ही ज़्यादा, तो फिर मैंने यहाँ पर डॉक्टर देखा था, तब मैं यहाँ लेके आया, तो यहाँ से हमें बहुत फ़र्क पड़ गया। तो डॉक्टर ने जो आपको MRI वगैरह भी हाँ लिखी मैम, थी? ये MRI की दे सबकी फोटो दे रखी है, देखो ये करवा रखा है। ये MRI आपने ये करवाई है, तो MRI तो आपकी बिल्कुल नॉर्मल आई नॉर्मल है। है मैम। फिर आपको क्या लगा कि दवाइयाँ खानी चाहिए या नहीं नहीं खानी? मैडम, मैंने सोचा कि ज़्यादा खाने से हो सकता है लीवर कुछ ख़राब ना हो जाए। तब फिर मैंने यहाँ देखा, तो जब मैं यहाँ पर आया, तब से हमारे को बहुत फ़र्क है, बहुत ज़्यादा। और आपके जो कान में दिक्कत होती है, कौन से कान में दिक्कत होती थी? ऐसा कुछ लगता था कि सीधे कान में हो रही है या बाएं कान में हो रही है या मेरे सर के बीच में बज रही है ये आवाज़? आप पता कर पाती थी? आपको पता चल जाता ना? ऐसा आवाज़ का कान में कैसे पता चलता है? इसमें आवाज़ आती है ज़्यादा, इसमें ज़्यादा आवाज़ आती है। दोनों में आने लग गई थी एक साथ। दोनों में एक साथ आने लग गई थी। ठीक है, तो इसके लिए आप को सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम होती थी, वो रात में होती थी या पूरे दिन भर होती रहती थी? दिन भर होती थी कि रात भर होती थी? अब ये दिन आवाज़ भर भी चलती थी, रात में भी बंद हो जाती थी, मैं सो जाती थी। फिर बाद में कभी कभी उठ जाती थी। इनकी दवाई खाती थी, थोड़ा आराम आ जाता था। फिर पर फिर बंद चालू नहीं रहती, हुई बंद बस। नहीं फिर हुई। चालू हो जाती थी, बंद नहीं हुई बस। बंद नहीं थोड़े हुई। दिन बंद हुई थी बस। और जो फिर मैंने हमारे दवाई छोड़ दी थी। आप फिर जो मशीन यूज़ कर रहे हैं, टिनाइटस रिलीफ मशीन यूज़ कर रहे जी हैं, मैम। आप कब से यूज़ कर रहे हैं? कब आए थे हमारे पास दिखाने? मैम 4 महीने हो गए हमारे। 4 चौथा महीने महीना हो हो गए, गया मैम। चौथा चल रहा है। हाँ। तो आप ये मशीन कितनी बार यूज़ करते हैं? 4 बार यूज़ करते हैं मैम। 4 बार यूज़ करते हैं। कितनी कितनी देर? ये 60 मिनट, कभी 80 मिनट, ऐसे ऐसे कम कम अब होते गए। हाँ हाँ हाँ। तो मतलब आपको ये बताया होगा कि आधा से 45 जी। मिनट, आधा घंटा से 45 मिनट आपको यूज़ यूज़ करनी है। है। शुरू में जब आपने यूज़ करना शुरू किया मशीन को, तो आपको कैसा लगने लगा? बहुत अच्छा लग रहा था इसको, पहले तो घबरा रही थी कैसे हो गया, तो मैंने ना अब हो जाएगा ठीक, तो देखा तो फिर आस्ते आस्ते ठीक होने लग रहा था तो इनको आराम। आपको कैसे लगने लगा कि मेरा ठीक हो गया? किसी दिन ऐसा हुआ कि आवाज़ बंद हो गई है, अब आवाज़ नहीं आ रही है, एक कान में बिल्कुल सुनाई नहीं दे रही है आवाज़, ऐसा कुछ हुआ आपके साथ? हाँ मैम, सोती ना आवाज़ बंद हो जाती थी ना। हाँ अब आपकी आवाज़ बंद हो जाती है, ठीक है, और कभी कभी आने लगती है, कभी-कभार। लेकिन पहले से कम है? हाँ बहुत कम है, बहुत कम है। तो आप ये चाहेंगे कि ये सॉल्यूशन और लोगों को भी पता बिल्कुल चले? बिल्कुल मैम, बिल्कुल। क्यों हम ऐसा चाहते आप चाहते हैं कि क्योंकि लोगों को तो भरोसा ही नहीं होता? नहीं नहीं मैम, बहुत भरोसा होना चाहिए इस चीज़ों के लिए, बहुत अच्छी चीज़ है ये। शरीर के मतलब गोलियों से बचना, इससे लेना बहुत अच्छा है, तो फायदेमंद अभी है। आप कोई दवाई नहीं ले रही है नहीं इसके मैम, साथ? नहीं। सिर्फ मशीन ही मशीन यूज़ से करते यूज़ हैं, करते हैं। और दिन में 2 या 3 बार? जी मैम। आप चाहेंगे कि आपके जो सगे संबंधी या किसी को भी ये प्रॉब्लम होएगा का तो हम जरूर बताएंगे मैम, पता ये चले तो हाँ, आप बताना बिल्कुल चाहिए? बिल्कुल बताएंगे मैम, बहुत अच्छी चीज़ है, हम तो कहते हैं जो भी देखे वो इसको यूज करे बहुत जल्दी, ठीक। बहुत फ़ायदा होगा उससे बहुत ज़्यादा।
तो अभी आपकी आवाज़ काफ़ी समय तक बंद रहती है। जी मैम। ठीक है, फिर भी आपको ये सॉल्यूशन क्योंकि 3 से 6 महीने का है तो जी थोड़ा सा यूज़ करना चाहिए। हाँ जब मैम। बंद भी हो जाएगी तो बाद में कभी आए ना, जी मैम। क्योंकि ये पूरे दिन भर तो लगानी नहीं है मशीन। हाँ। ये मास्कर नहीं है, जी। ये ब्रेन रीट्रेनर है, जिससे आपके जो जिन नसों की वजह से ये दिक्कत हो रही है वो नसें धीरे धीरे शांत होने लग शांत। गई हैं, इसलिए आवाज़ सुनाई नहीं देती है। जी। ध्यान देने पे भी नहीं सुनाई देती है। जी, ध्यान देती है तो सुनाई नहीं देती ना कभी। नहीं नहीं, ऐसे आ जाती है, ऐसी कोई बात नहीं है। जैसे आवाज़ चलती है तो कोई बात करता है, कुछ आ जाती है, वैसे दूर की कोई बात कभी आ जाती है कभी नहीं। मैं पास की तो सब बातें समझ आ जाती इसकी है। नहीं, बात नहीं, जैसे जो अंदर इसकी की- अंदर की आवाज़ बात कर रहे हैं। अंदर की हाँ, अंदर की आवाज़ तो नहीं अंदर आती की ना। ठीक लगती नहीं, है। ऐसे तो नहीं आती। ठीक है, थैंक यू सो मच।